بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ پرابلم تھیوری آف ایکویشن سے ریلیٹڈ ہے. کیلکولیٹ دی ویلیوز آف دی فالوئنگ سیمیٹریکل فنکشن فار دی کیوبک ایکویشن ایکس کیو پلس پی ایکس اسکوائر پلس کیو ایکس پلس آر اکول ٹو زیرو ہوز روٹس آر الفا بیٹا گاما. یعنی تھری پاور کا یہ ایکویشن ہے تو اس کے تھری ہی روٹ ہوں گے اور تھری روٹ وہ الفا بیٹا گاما ہے. یعنی اس ایکویشن کو سیٹسفائی کرنے والی ایکس کی تین ویلو دے رکھی ہے اور ہمیں یہ پانچ جو ہیں نمبر ڈلے ہوئے ہیں اس میں سکس سیون ایٹ نائن ٹین پارٹ. تو پانچ یہ ویلو سیمیٹریکل فنکشن کی ویلو فائنڈ کرنا ہے. اس سے پہلے ہم شروع کے پانچ ہمارے پچھلے ویڈیو میں اپلوڈ کر چکے ہیں. تو اب یہاں سے اس کا دوبارہ سے سولیوشن کرنے سے پہلے ہم ایکویشن میں جو یوز ہوں گے وہ ویلو لکھ لیتے ہیں. یعنی الفا پلس بیٹا پلس گاما تینوں روٹ کا سم پچھلے ویڈیو میں ڈیٹیل میں کیا, اس بات تھوڑا سا ڈائریکٹ کر رہے ہیں. مائنس ون کی پاور ون ہوگا, اپان میں سب سے بڑی پاور کا کوفیسینٹ یعنی ایکس کیو کوفیسینٹ ون نیچے لکھ دیں گے, اس سے ایک پاور کم کر دیں گے, ایک لکھا ہے ایک کم کر دیں گے, تو یعنی دو پاور کوفیسینٹ پی یعنی مائنس کا پی. ڈیٹیل میں ہمارے پچھلے ویڈیو دیکھ سکتے ہیں اس سے, جو کہ ہم نے اس کا پارٹ سیم ہیڈنگ کے ساتھ میں بس پارٹ ون لکھا ہوگا ون بائی تھری. تو یہ ہمارا سیکنڈ پارٹ ہوگا, فرسٹ پارٹ اپلوڈ ہو چکا ہے اور ایک پارٹ اور بچے گا اس کا. مائنس آ گیا یعنی الفا, اب الفا بیٹا پلس بیٹا گاما اور گاما الفا کی ویلو مائنس ون کی پاور دو دو کر کے روٹ لی ہیں ایک ساتھ, تو ٹو پاور اپان میں سب سے بڑی پاور کو کوفیسینٹ یعنی ایکس کے وہ کوفیسینٹ ون ہو گیا, اور اس میں تین پاور میں سے دو کم کر دیں گے تو بچ گئی ایک پاور, اس کا کوفیسینٹ کیو ہے. تو مائنس کا اسکوائر پلس ہوتا ہے یعنی اونلی کیو آ گیا. الفا بیٹا پلس بیٹا گاما پلس کا گاما الفا کی ویلو کیو آ گئی. اب تینوں کو ایک ساتھ لے لیں گے, الفا بیٹا گاما از اکول ٹو مائنس ون کی پاور تھری اپان میں سب سے بڑی پاور کو کوفیسینٹ, اور اس سے ایک پاور کم کر دیں گے یعنی سوری تین ہمیں تین پاور کم کر دیں گے, تو تین میں سے تین کم کریں گے زیرو یعنی کانسٹنٹ ٹرم جو کہ آر کے اکول ہے. اس طریقے سے مائنس ون کی پاور تھری کریں گے آڈ نمبر ہے تو مائنس کا آر ہو جائے گا. یہی چیزیں ہم پہلے کر چکے ہیں, ایسے تین نکال چکے ہیں, اور بھی ہمیں ضرورت پڑے گی وہ آپ پارٹ فرسٹ اور سیکنڈ میں جو بھی ہے وہاں سے یوز کر سکیں گے. تو سوری ہمارا یہ تھرڈ پارٹ ہوگا کیونکہ فرسٹ اور سیکنڈ پارٹ جو ہے وہ ہم اپلوڈ کر چکے ہیں, اور ہو سکتا ہے کہ تین سے زیادہ پارٹ بنے تو ون بائی فور لکھا ہوگا. فی الحال ابھی ہماری کوشش ہے کہ یہ چار پانچوں پارٹ ایک ساتھ ہو جائیں. اب اس کے بعد ہمیں پہلا پارٹ یہ اس کا یعنی سکس والا سالو کرنا ہے, یعنی سگما الفا کیوب کی ویلو فائنڈ کرنا ہے. تو سگما الفا کیوب کو ہم اس طریقے سے لکھ سکتے ہیں, یہ پہلے مطلب اس کی ویلو فائنڈ کرنا ہے تو اس کی ویلو کس میں آتی ہے, تو دیکھتے ہیں کہ سگما الفا انٹو سگما الفا اسکوائر. تھوڑا دیکھ لیں یہاں سے کہ تین پاور ہے تو دو ادھر کر دیں یا ادھر کر دیں تو تین پاور ہو جائے گی. اس سے دیکھیں سالو کر کے کیا اس کے ایکسپینسن میں یہ آتا ہے, اور اسی کیونکہ ان سب کی ویلو ہمیں پتہ ہے کیونکہ ہم لوگوں نے فرسٹ پارٹ کیا تھا اس میں یہ ویلو نکال چکے ہیں, اور یہ تو سگما الفا جو ہوتا ہے تینوں جو روٹس ہوتے ہیں ان کا سم ہوتا ہے, اور ایسی دو دو کر کے لیے تو سگما الفا بیٹا ہوتا ہے. تو اس کی ویلو کو نکالیں, اس میں یہ الفا کیوب چھپا ہوگا. سگما الفا کا مطلب ہوتا ہے الفا پلس بیٹا پلس گاما, اور سگما الفا اسکوائر کا مطلب ہوگا الفا اسکوائر لکھیں گے پلس پھر بیٹا اسکوائر پھر گاما اسکوائر. اب ان تینوں کا آپس میں ملٹی پلائی کریں گے, الفا انٹو تینوں میں کریں گے الفا کیوب پلس کا الفا بیٹا اسکوائر پلس کا گاما اسکوائر الفا, پھر ہم بیٹا کا ان تینوں میں انٹو کریں گے, بیٹا کو لے کے ان تینوں ٹرمس میں انٹو کریں گے تو ہو جائے گا الفا اسکوائر بیٹا پلس کا بیٹا کیوب پلس کا گاما اسکوائر بیٹا. پھر اس کے بعد گاما کے ان تینوں میں انٹو کریں گے تو گاما الفا اسکوائر پلس گاما بیٹا اسکوائر پلس گاما کی پاور تھری. تو دیکھ رہے ہیں کہ جو اس کو جو ہمیں چاہیے ہے الفا کیوب پلس کا بیٹا کیوب پلس کا گاما کیوب, اس یہ ویلو ہمیں مل چکی ہے. الفا کلیکٹ کر لیں ان کو ایک بریکٹ میں, الفا کیوب یہ بیٹا کیوب اور گاما کیوب لاسٹ والا ٹرم, اور باقی ٹرم کو ایک اس میں رکھ لیں یعنی الفا بیٹا اسکوائر پلس گاما اسکوائر الفا پلس الفا اسکوائر بیٹا پلس گاما اسکوائر بیٹا پلس گاما الفا اسکوائر پلس گاما بیٹا اسکوائر. تو بیٹا اسکوائر کے ساتھ الفا ہے,
बीटा स्क्वायर के साथ गामा है बस, यानी कोई रिपीट नहीं हो रहा है। जिस तरीके से ऐसे बीटा स्क्वायर के साथ आया है, ऐसे अल्फा स्क्वायर के साथ देखने वाले बीटा है और अल्फा स्क्वायर के साथ गामा, ऐसे गामा स्क्वायर के साथ में भी अल्फा है और बीटा है, सिमेट्रिकल है। तो इसका मतलब पहली जो वैल्यू है सिग्मा अल्फा क्यूब की वैल्यू है और दूसरी वैल्यू सिग्मा अल्फा स्क्वायर बीटा के बराबर है। इसको एक्सपेंड करेंगे ये सारी वैल्यू आ जाएंगी, क्योंकि अल्फा स्क्वायर के साथ जिस तरीके से बीटा और गामा आएगा, ऐसे फिर बीटा स्क्वायर के साथ गामा और अल्फा आएगा और गामा के साथ गामा स्क्वायर के साथ अल्फा बीटा आएगा। तो यही वैल्यू मिल जाएगी, इसे शॉर्ट में ऐसे लिख सकते हैं। और हमें इन सब की वैल्यू पहले हम लोग निकाल चुके हैं, तो हम सिग्मा अल्फा क्यूब की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं अब। तो इसको इधर रखते हुए और बाकी इस टर्म को उधर ट्रांसपोज करेंगे, माइनस हो जाएगा इसके साथ, सिग्मा अल्फा इंटू सिग्मा अल्फा स्क्वायर माइनस का गामा अल्फा स्क्वायर बीटा। अब ये वाली वैल्यू जो है हम लोग अभी जो निकाल चुके हैं सिग्मा अल्फा की वैल्यू, तो माइनस पी के इक्वल है, पिछले वीडियो में भी देख सकते हैं। और पिछले वीडियो में सिग्मा अल्फा स्क्वायर की वैल्यू देखनी ही पड़ेगी। और ये हमारा कौन सा पार्ट है, ये पार्ट है सिग्मा अल्फा स्क्वायर वाला फर्स्ट पार्ट था, जिसकी वैल्यू हम लोगों ने फाइंड की थी पी स्क्वायर माइनस का टू क्यू, माइनस अल्फा स्क्वायर बीटा की वैल्यू भी निकाली थी। ये भी कोई पार्ट है, ये थर्ड वाले पार्ट है, यानी ये वाला जो निकाला हम लोगों ने फर्स्ट पार्ट से, और ये वाली वैल्यू जो है थर्ड पार्ट में निकाली थी, वो थी थ्री आर माइनस का पी क्यू। तो पिछले वीडियो को भी आपको देखना पड़ेगा और वहाँ से डायरेक्ट वैल्यू इतनी रखेंगे एग्जामिनेशन में, इतनी डायरेक्ट रख सकते हैं। अगर क्वेश्चन में ये वाला पार्ट नहीं होगा डायरेक्ट रख सकते हैं, नहीं तो हम इसकी वैल्यू अलग से निकाल के और फिर निकालें वैल्यू, फिर यहाँ पर पुट करें। तो फ्रॉम पार्ट फर्स्ट एंड थर्ड देख लीजिएगा पिछले वीडियो का, वहाँ से वैल्यू रखी है। अब बस अल्फा क्यू की वैल्यू आ चुकी है, मल्टीप्लाई कर दीजिए चाहें तो, या इतना भी छोड़ सकते हैं। तो माइनस का पी क्यू माइनस में प्लस हो जाएगा टू पी क्यू कर दें तो ज़्यादा अच्छा है, माइनस का थ्री आर प्लस का पी क्यू, पी क्यू देख रहे हैं कि थ्री टाइम्स हो गया, थ्री टाइम्स पी क्यू हो गया, माइनस का थ्री आर माइनस का पी क्यू। इस तरीके से हमारे ये फिफ्थ प्रॉब्लम की जो सॉरी ये होगी, कौन सी प्रॉब्लम थी, सिग्मा अल्फा क्यू की वैल्यू पार्ट था ये सिक्स प्रॉब्लम है। तो सिक्स प्रॉब्लम की वैल्यू आ चुकी है, अब हम लोग को सेवन प्रॉब्लम जो है उसकी तरफ बढ़ेंगे। सेवन प्रॉब्लम में हमसे क्या पूछा है, पूछा है सिग्मा अल्फा की पावर फोर, इसका मतलब क्या होता है पहले ये देखने, यानी पहले तो अल्फा लिखें उसके बाद प्लस लगा के अल्फा की जगह पर बीटा रखें और फिर बीटा को देख के बीटा के बाद क्या आता है गामा आता है, गामा की पावर फोर। तो ये वैल्यू हमको फाइंड करना है, तो ये वैल्यू कहाँ से मिलेगी कैसे मिलेगी, इसके लिए हम लोग इसे लिख सकते हैं। देखिए ये कहाँ पर आया होगा, ये हमको मिल जाएगा तब जब हम इस अल्फा की पावर फोर प्लस बीटा की पावर फोर प्लस गामा की पावर फोर, इसमें हम ऐड कर लें अपनी तरफ से टू अल्फा स्क्वायर बीटा स्क्वायर प्लस टू बीटा स्क्वायर गामा स्क्वायर प्लस टू गामा स्क्वायर अल्फा स्क्वायर, ताकि ये होल ऑफ स्क्वायर बन जाए किसी का और इनकी वैल्यू फाइंड कर सकें। अब अपनी तरफ से जितना जोड़ा है उतना माइनस भी करना पड़ेगा, यानी टू को अगर कॉमन ले लिया जाए तो ये अल्फा स्क्वायर बीटा स्क्वायर है, इतना जोड़ा उतना ही देख रहे हैं माइनस कर रहे हैं, बीटा स्क्वायर गामा स्क्वायर और प्लस का गामा स्क्वायर अल्फा स्क्वायर, तो कैंसिल होके यही जितना था वो आ जाएगा। और अब इसकी वैल्यू हमको फाइंड करनी है, तो ये हमने जो जोड़ा है घटाया है ये किसके बराबर आएगा ये देखना है, ये वैल्यू आएगी, उन्होंने सवाल की शुरुआत यहाँ से करी, वो वैल्यू निकालना थी छोड़ दिया। अब ये इसका जो मतलब था वो ये लिखने के बाद हमने ऐड किया है सब्ट्रैक्ट किया, ये यहाँ से लेके यहाँ तक बन जाएगा अल्फा स्क्वायर प्लस बीटा स्क्वायर प्लस गामा स्क्वायर का होल ऑफ स्क्वायर, क्योंकि फर्स्ट नंबर का स्क्वायर करेंगे ये आ जाएगा, सेकंड का स्क्वायर करेंगे, थर्ड का स्क्वायर करेंगे और दोनों का इंटू का पहले दूसरे के इंटू का ट्वाइस, दूसरे तीसरे के इंटू का ट्वाइस, तीसरे पहले के इंटू का ट्वाइस, तो इसका होल ऑफ स्क्वायर ये है। माइनस इसे लिख सकते हैं शॉर्ट में सिग्मा अल्फा स्क्वायर बीटा स्क्वायर, और ये वैल्यू तो हम लोग फाइंड कर चुके हैं, और इसको शॉर्ट में लिख सकते हैं सिग्मा अल्फा स्क्वायर है उसका होल ऑफ स्क्वायर है, सिग्मा अल्फा माइनस का टू सिग्मा अल्फा स्क्वायर बीटा स्क्वायर। तो देख रहे हैं कि ये जो वैल्यू हम लोग लेके चले थे जो कि सिग्मा अल्फा की बार फोर के इक्वल थी, यानी ये इसके इक्वल थी, उसमें हमने जोड़ा घटाया
और उसके बाद में ये वैल्यू भी हमको याद है, पीछे सब पहले पार्ट में की थी, जो कि अभी अभी पिछले पार्ट में भी लिखी थी, इसका होल ऑफ स्क्वायर, और पिछले वीडियो में जो हमारा फर्स्ट पार्ट है उसमें इसकी वैल्यू निकाली थी, और पिछले वीडियो में इसकी वैल्यू भी निकाली है सेकेंड पार्ट में, तो इसकी वैल्यू निकाली थी अल्फ़ा बीटा का होल ऑफ स्क्वायर की वैल्यू निकाली थी, क्यू स्क्वायर माइनस का 2 PR की वैल्यू। अब इसका हमें वैल्यू मिल चुकी है, ब्रैकेट ओपन करेंगे तो पहले नंबर का स्क्वायर माइनस प्लस होता है दूसरे नंबर का स्क्वायर, 2 का स्क्वायर करेंगे तो 4 आ जाएगा क्यू स्क्वायर माइनस दोनों का इंटू का ट्वाइस 4 टाइम्स भी क्यू, और ब्रैकेट ओपन करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस का 2 Q² और माइनस प्लस का 4 PR, तो पी की पावर 4 और 4 में से 2 माइनस हो जाएगा, 2 बचेगा इसमें Q² माइनस का 4 PQ और प्लस का 4 PR। इस तरीके से हमारा इस 7 प्रॉब्लम कंप्लीट हुई। अब इसके बाद हम लोग अपनी 8 प्रॉब्लम की तरफ बढ़ रहे हैं, जिसमें वैल्यू में फाइंड करवाई है सिग्मा अल्फा क्यूब बीटा क्यूब की वैल्यू क्या होगी। इसकी शुरुआत हम यहाँ से नहीं करेंगे, आपकी इसे लिख सकते हैं अल्फा सिग्मा अल्फा बीटा इंटू सिग्मा अल्फा स्क्वायर बीटा स्क्वायर, देख रहे हैं कि पावर 3 हो जाएगी, लेकिन इसकी वैल्यू और इनकी वैल्यू में फ़र्क है, लेकिन इनका जब हम लोग इंटू करेंगे दोनों वैल्यूज़ का तो ये मिलेगा उसमें, और साथ में कुछ और भी मिलेगा, उसको हमें घटाना पड़ता है। तो सिग्मा अल्फा बीटा की वैल्यू जानते हैं हम लोग, अल्फा बीटा प्लस बीटा गामा प्लस गामा अल्फा के बराबर होती है, और सिग्मा अल्फा स्क्वायर बीटा स्क्वायर को लिख सकते हैं अल्फा स्क्वायर बीटा स्क्वायर प्लस बीटा स्क्वायर गामा स्क्वायर प्लस गामा स्क्वायर अल्फा स्क्वायर। अब इन दोनों ब्रैकेट्स का आपस में मल्टीप्लाई करेंगे, तो मल्टीप्लाई करने पर पहला टर्म मिलेगा अल्फा क्यूब बीटा क्यूब प्लस अल्फा बीटा क्यूब गामा स्क्वायर प्लस अल्फा अल्फा क्यूब बीटा गामा गामा स्क्वायर प्लस अल्फा स्क्वायर बीटा अल्फा स्क्वायर बीटा क्यूब गामा और प्लस प्लस, तो ये हमने वैल्यू लिखी है इनका इनटू, इन तीनों में कर लिया, ये 3 वैल्यू मिल गई हमको। उसके बाद बीटा गामा का इसमें तीनों में इनटू करेंगे तो वैल्यू मिलेगी अल्फा स्क्वायर बीटा क्यूब गामा प्लस का बीटा क्यूब गामा क्यूब प्लस इसका इनटू लास्ट वाले में करेंगे तो अल्फा स्क्वायर बीटा गामा क्यूब प्लस अब इस वाले का इनटू सब तीनों में करेंगे तो आ जाएगा ये अल्फा क्यूब बीटा स्क्वायर गामा प्लस अल्फा बीटा स्क्वायर गामा क्यूब प्लस गामा क्यूब अल्फा क्यूब, ये वैल्यू हो गई। इसके बाद हम लोग इन जिनकी ज़रूरत है उनको एक ब्रैकेट में कल में अल्फा क्यूब बीटा क्यूब प्लस बीटा क्यूब गामा क्यूब प्लस गामा क्यूब अल्फा क्यूब वाले एक ब्रैकेट में कर दिए, जिनकी वैल्यू को हमें फाइंड करना है, और बाकी बचे कुछ दूसरे ब्रैकेट में लिख देंगे अल्फा बीटा क्यूब गामा स्क्वायर अल्फा क्यूब बीटा गामा स्क्वायर प्लस अल्फा स्क्वायर बीटा क्यूब गामा और प्लस अल्फा स्क्वायर बीटा गामा क्यूब प्लस अल्फा क्यूब बीटा स्क्वायर गामा प्लस अल्फा बीटा स्क्वायर एंड गामा क्यूब। अब पहले ये वैल्यू मिल रही है इसकी, उसको शॉर्ट में देख सकते हैं सिग्मा अल्फा बीटा का होल ऑफ क्यूब, जिसकी वैल्यू हमें फाइंड करना है, और बाकी सभी टर्म में नज़र आ रहा है अल्फा बीटा गामा कॉमन नज़र आ रहा सभी टर्म से, तो पहले में अल्फा बीटा जब गामा कॉमन लेंगे तो बीटा का स्क्वायर होगा गामा की एक पावर बचेगी, ऐसे अल्फा का स्क्वायर बचेगा और गामा की एक पावर बचेगी, अल्फा की एक पावर और बीटा का स्क्वायर बचेगा, इसमें अल्फा की एक पावर बचेगी गामा का स्क्वायर बचेगा, इसमें अल्फा का स्क्वायर बीटा की एक पावर बचेगी, लास्ट वाले टर्म में गामा के स्क्वायर और बीटा की एक पावर बचेगी। सिग्मा अल्फा अल्फा बीटा का होल ऑफ क्यूब है ये, यानी प्लस का अल्फा बीटा गामा, और ये शॉर्ट में वैल्यू रख सकते हैं सिग्मा अल्फा अल्फा स्क्वायर बीटा की वैल्यू है ब्रैकेट में जो लिखी है, और इन सब की वैल्यू हम लोग फाइंड कर चुके हैं। ये लेफ्ट हैंड साइड में जो चल रहा था उससे तो मैं उस तरफ अल्फा बीटा इंटू सिग्मा अल्फा स्क्वायर बीटा स्क्वायर था, इसको इसकी वैल्यू निकालना, बाकी सबको ट्रांसपोज करके उधर ले जाएंगे, यानी सिग्मा अल्फा क्यूब बीटा क्यूब जो ये वाला टर्म है उसको इधर रखते हुए बाकी इन टर्म को उधर ले जाएंगे, एक ही टर्म है ये मल्टीप्लाई हो रहा है तो एक टर्म है ये, ये उधर जाएगा प्लस का है तो उधर जाके माइनस हो जाएगा, सिग्मा अल्फा बीटा उधर था ये ना दिख रहा हो तो इधर देख लें, और सिग्मा अल्फा स्क्वायर बीटा स्क्वायर
ये दो, ये एक टर्म है और इसमें से ये वाला जो राइट हैंड साइड में इधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा अल्फ़ा बीटा गामा और सिग्मा अल्फ़ा स्क्वायर बीटा। इन सभी वैल्यूज़ को हम यहाँ पर पुट कर देंगे। जो देखिए किसी ना के जितना शुरुआत में ही हमने निकाली थी वो वैल्यू है सिग्मा अल्फ़ा बीटा की, ये वैल्यू पुट कर देंगे। शुरू में वैल्यू निकाली थी सिग्मा अल्फ़ा बीटा की, वैल्यू निकाली थी ये आई थी क्यू के इक्वल आई थी। तो सिग्मा अल्फ़ा बीटा की वैल्यू ये है, ये सिग्मा अल्फ़ा बीटा है, अल्फ़ा बीटा बीटा गामा गामा अल्फ़ा, ये तो क्यू की वैल्यू रख दी। फिर सिग्मा स्क्वायर, सिग्मा अल्फ़ा स्क्वायर बीटा स्क्वायर, ये हमारा था सेकेंड पार्ट था शायद, तो देखते हैं रिकॉर्ड हम अपना। तो इसमें यह सेकेंड पार्ट है, तो सेकेंड पार्ट में ये वैल्यू आई थी क्यू स्क्वायर माइनस का टू पी आर माइनस अल्फ़ा बीटा गामा, ये अभी भी हमने निकाल के दिखाई दिया आपको, माइनस आर के इक्वल है। शुरुआत के वीडियो दोनों वीडियो में हमें मिल जाएगा। और फिर है गामा स्क्वायर, गामा स्क्वायर बीटा की वैल्यू, ये इसी क्वेश्चन का जो हमने दूसरा वीडियो बनाया था उसके थर्ड पार्ट में वैल्यू लिखी हुई है। अल्फ़ा स्क्वायर बीटा की वैल्यू आई थी थ्री आर माइनस पी आर पी क्यू, इसे डायरेक्ट यूज़ करते हैं। तो अब इस ब्रैकेट को ओपन करेंगे, क्यू का मल्टीप्लाई होते ही इसमें क्यू का मल्टीप्लाई अंदर हो जाएगा, और क्यू का मल्टीप्लाई होगा तो क्यू क्यूब हो जाएगा माइनस का टू पी क्यू आर हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो के आर का अंदर इंटू करेंगे थ्री आर स्क्वायर माइनस का माइनस हो जाएगा ये पी क्यू आर, पी क्यू आर आ रहेगी थ्री टाइम्स और क्यू क्यू है और थ्री आर स्क्वायर है माइनस थ्री टाइम्स पी क्यू आर। अब इस सीरीज़ के हमारे दो पार्ट और बच्चे, क्योंकि ये था हमारा सातवां पार्ट था, तो तीन पार्ट और बचे हुए हैं, तो उनको अगले वीडियो में देखते हैं क्योंकि ये वीडियो की लेंथ ज़्यादा हो रही है। थैंक यू वेरी मच।